Hello everyone. Hello sir. Today we will read about the use of less than, greater than and equal to. Okay? Yes sir. देखिए अब ये साइन को ना पहले तो जानना है कि कैसे लिखा जाता है और ये कैसे पढ़ा जाता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे लोग इसको गलत लिख देते हैं और आइडेंटिफाई भी नहीं कर पाते हैं और गलत यूज भी कर देते हैं। ठीक है, देखिए जिधर मुंह खुला हुआ है ना, मुंह किधर खुला हुआ है, इस साइड में ना, जिधर मुंह खुला हुआ है उधर लिखा हुआ रहता है बड़ा नंबर। क्या लिखा हुआ रहता है? बड़ा नंबर लिखा हुआ रहेगा। तो उसके ऑपोजिट में क्या रहेगा? छोटा नंबर। इधर क्या रहेगा? छोटा नंबर। इसलिए बोलते हैं इसको लेस देन। क्या बोलेंगे? लेस देन। हम लोग इधर वाला नंबर को कंपेयर कर रहे हैं, लेफ्ट साइड वाला को। किस साइड वाला को? हमेशा हम लोग कंपेयर करेंगे लेफ्ट साइड वाले नंबर को, ना कि राइट साइड वाले को। समझ में आया? इसलिए इसको बोलेंगे लेस देन। इस साइन को क्या बोलेंगे? लेस देन। समझ में आया? अब देखिए इसमें लिखा हो ग्रेटर देन। किधर मुंह खुला हुआ है? लेफ्ट साइड में खुला हुआ है ना। मैंने बोला कि हमेशा लेफ्ट साइड वाले को नंबर को देखना है, तो लेफ्ट साइड में अगर बड़ा नंबर है तो उसको बोलेंगे ग्रेटर देन। क्या बोलेंगे? ग्रेटर देन। वेरी गुड। क्या बोलेंगे? ग्रेटर देन। तो जिधर मुंह नहीं खुला है, मतलब छोटा मुंह है, उधर क्या होगा? छोटा नंबर। क्या होगा? छोटा नंबर होगा। बात समझ में आया कि नहीं? यस सर। सबको समझ में आया? यस सर। देखिए और एक साइन है इक्वल टू। इक्वल टू का मतलब तो सबको पता है, इक्वल टू मतलब बराबर। दोनों साइड में क्या होना चाहिए? इक्वल रहना चाहिए। क्या रहना चाहिए? इक्वल रहना चाहिए, बराबर रहना चाहिए। ठीक है? यस सर। गेटिंग एवरीवन? अब हम लोग क्वेश्चन बनाएंगे। ओके? देखिए क्वेश्चन में क्या, फर्स्ट नंबर में 45 एंड 54 क्या है? 45 एंड 54। अब हम लोग को देखना है कौन सा साइड? कौन सा साइड? लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड देखना। अब लेफ्ट साइड जो है वो राइट साइड के कंपेयर में छोटा है या बड़ा है? छोटा है। छोटा है, मतलब हम लोग किसका साइन का यूज करेंगे? लेस देन। किसका यूज करेंगे? लेस देन। मतलब कौन बड़ा है? 54। कौन छोटा है? 45। हम लोग को कौन सा साइड देखना है? हमेशा लेफ्ट साइड। समझ में आया? यस सर। नेक्स्ट क्वेश्चन 200 एंड 100। तो हम लोग को कौन सा साइड देखना है? लेफ्ट साइड। कौन सा साइड? लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड वाला बड़ा है या छोटा है? बड़ा है। बड़ा है, मतलब इधर मुंह खुला हुआ रहेगा, मतलब इसमें कौन सा साइन लगाना है? ग्रेटर साइन। कौन सा साइन? ग्रेटर देन। सबको समझ में आ रहा है? यस सर। वेरी गुड। अब बहुत इजी साइन है, यहाँ पे 500, यहाँ पे 500। क्या दोनों इक्वल है? यस सर। इक्वल माने बराबर है, यस सर। तो इक्वल का साइन लगा देना है। ओके? यस सर। चलिए सी ऑन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय। बाय सर। I will upload the solution video of R.D. Sharma, the solution video of NCERT book, the solution video of R.S. Agarwal book also, and I will upload the video of the board paper with the solution. Okay, so please subscribe my channel and watch my videos regularly. Bye everyone. Thank you for watching my video.